अन्विता हियर, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं फिर से आ गई हूँ एक होल न्यू कंसेप्ट लेके एंड स्पेशली फॉर यू गाइस। सो एज यू कैन सी दिसंबर मंथ आ गया है एंड दिसंबर इज ऑल्सो मंथ ऑफ फेस्टिव। लाइक क्रिसमस आने वाला है, फिर एस्टर, फिर बहुत सारा हम लोग बहुत पिकनिक में जाते हैं, बहुत एंजॉय करते हैं राइट दिसंबर में। लाइक दिसंबर इज ऑल अबाउट फेस्टिव फन, डेजर्ट्स, कोल्ड, लाइक इस ठंड में गरम गरम कॉफी, डेजर्ट, इट्स हेवनली राइट। सो या उसी कंसेप्ट के साथ मैं मेरे इंस्टाग्राम में एक पोल डाली थी जहाँ पे मैं आप लोगों को बताई थी कि मैं एक बेकिंग लाइक विंटर फॉल बेकिंग सीरीज ले आना चाहती हूँ। तो आप लोग यस और नो में बताओ इंटरेस्टेड हो क्या नहीं। सो मेजॉरिटी यस में गए थे। सो हियर आई एम, मैं मेरी विंटर फॉल बेकिंग सीरीज लेके आ गई हूँ एंड ये मेरा फर्स्ट पार्ट है विंटर फॉल बेकिंग सीरीज का। थ्रू आउट द होल दिसंबर आप लोग को वीडियो मिलेगा विंटर फॉल बेकिंग सीरीज का, ताकि आप लोग बहुत एंजॉय कर सकते हो। नया नया रेसिपी के बारे में आप लोग को मालूम पड़ेगा, आप लोग वो क्रिसमस में बनाओ और थ्रू आउट द दिसंबर आप लोग बनाओ, आप लोग कंज्यूम करो। आप लोग को बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी डिलीशियस रेसिपी के बारे में पता लगने वाला है। तो वो सब आप लोग खाओ, टेस्ट करो, आपका दोस्त, रिलेटिव्स जो भी है उन लोगों के साथ शेयर करो, खुशियां बांटो। सो या आज जो मैं रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो है कैरेट केक। मे बी मेनी ऑफ यू गाइस हैव heard about carrot cake and many of you guys haven't heard about carrot cake, but ये गाजर कैरेट केक मतलब कि गाजर से जो केक बनता है ना, इट्स सुपर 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 डिलीशियस। ट्रस्ट में इट्स लाइक हेवनली, इट्स टेस्ट डिलीशियस। सो मैं रेसिपी आज शेयर करने वाली हूँ। तो आप लोग अगर नए हो मेरे को नया देख रहे हो, मेरे चैनल पे नए हो, तो प्लीज डू सब्सक्राइब माय चैनल माय फ्रेंड एंड हिट द बेल आइकन ऑल्सो, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो बनाऊंगी नोटिफिकेशन आप लोग के पास चला जाएगा एंड आप लोग देख पाओगे एंड आप लोग कोई भी वीडियो मेरा मिस नहीं करोगे। सो प्लीज इफ यू आर न्यू ओवर हियर इन माय चैनल देन प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल एंड हिट द बेल आइकन। एंड अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज डू लाइक एंड कमेंट करो। आप लोग को कोई डाउट वगैरह है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। और मेरे जो अदर सोशल मीडियाज है सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी एंड स्क्रीन पे भी आप लोग को दिख रहा है, तो आप वहां पे मेरे को फॉलो कर सकते हो, वहां पे क्वेरीज डाल सकते हो। आई विल डेफिनेटली गोना सॉल्व योर क्वेरीज ओवर देयर। सो या एंड प्लीज टू शेयर विथ योर फ्रेंड्स, फैमिलीज एंड whoever you wanna share with, because recipe, the thing is you need to try this recipe, okay? You need to definitely need to try this recipe. So आप खुद बनाओ, खुद खाओ एंड खुद आप लोग को फ्रेंड्स फैमिली को खिलाओ एंड रेसिपी भी उन लोग के साथ शेयर करो मेरे वीडियो के थ्रू, ठीक है? तो या प्लीज डू दैट। ओके चलो बकवास अभी बंद करते हैं एंड लेट्स गेट इनटू द वीडियो। कैरेट केक बनाने के लिए पहले हमको लेना पड़ेगा हाफ कप ऑफ वेजिटेबल ऑयल। इसमें हम ऐड करेंगे 1 कप ऑफ पाउडर शुगर। ये हम डाल दिए यहाँ पे। अभी इसको एक विस्क के हेल्प से अच्छे से पूरा मिला लेना है। आप इलेक्ट्रिक बीटर भी यूज कर सकते हो। सो इट्स टाइम फॉर आर्म वर्कआउट, सो लेट्स डू इट। ऑयल एंड शुगर अभी ऑलमोस्ट मिक्स हो चुका है। सो यहाँ पे अभी हम ऐड करेंगे ऑलमोस्ट हाफ अ कप ऑफ कर्ड, हंग कर्ड, एंड इसको अभी थोड़ा मिक्स You can see the consistency
एंड अभी यहाँ पे हम ऐड करेंगे ऑलमोस्ट 2 tablespoon of condensed milk. It takes time. So हम इसको ऐसे ही करेंगे। इसके साथ we will add a teaspoon of vanilla essence and फिर से इसको mix. Smells really good in this stage particularly. अभी इसको थोड़ा सा लिक्विडी करने के लिए हम ऐड कर रहे हैं 1/4 कप ऑफ बटर मिल्क। ये गया बटर मिल्क एंड फिर से इसको मिक्स। यू कैन सी द कंसिस्टेंसी ऑफ आवर लिक्विड मिक्सचर। तो लिक्विड मिक्सचर तो रेडी हो चुका है, तो इसको साइड करेंगे। कैरेट केक में तो हम थोड़े नट्स भी डालेंगे, सो काजू, आमंड एंड किशमिश थोड़ा हम यहाँ पे चॉप करके रख दिया है। एंड अभी इसके साथ क्या करेंगे पता है, थोड़ा सा फ्लावर लेंगे एंड इसको मिक्स करेंगे। ये करने से आपका जो नट्स है ना वो पूरा केक का नीचे नहीं चला जाएगा, सही प्लेस में रहेगा। तो या थोड़ा सा फ्लावर लेके इसको ऐसे रैप कर दीजिए। तो इसको भी हम साइड कर लेंगे अभी। तो अभी ये लिक्विड मिक्सचर में ये हम ऐड करेंगे 1 कप ऑफ फ्लावर जो हम छान के रखा है। तो ये गया 1 कप ऑफ फ्लावर। अभी जाएगा 1/2 टीस्पून ऑफ बेकिंग सोडा, 1 teaspoon of baking powder. As it's carrot cake and we are going to add some spices. So spices में मैं पहले ऐड कर रही हूँ 1/2 teaspoon of cinnamon powder and एकदम थोड़ा सा nutmeg powder. तो ऐसे nutmeg को थोड़ा घिस के आप थोड़ा डाल सकते हो, एकदम थोड़ा सा, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। चला गया एकदम 1 पिंच। ऑल्सो वी विल ऐड थोड़ा सा सॉल्ट एंड अगर आप कुछ और स्पाइसेस डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, लाइक ऑल स्पाइसेस। तो अभी मेरे पास नहीं है तो हम नहीं डाल रहे हैं। तो ये गया सॉल्ट। अभी हम इसको मिक्स करेंगे, मिक्स एंड द मेथड तो आप लोग को पता है, अगर आप लोग मेरे पहले वाला वीडियो देखो, दैट इज फोल्ड एंड कट, फोल्ड एंड कट, फोल्ड एंड कट। ये मेथड में ही हम इसको पूरा मिला लेंगे। Our batter is ready now. As you can see, it's the perfect consistency. यहाँ पे अभी है ये गाजर, ग्रेट किया हुआ गाजर, तो इसको अभी हम डाल देंगे। पूरा 1 कप गाजर डाल दो। ये पूरा रॉ गाजर है, कच्चा गाजर को ही ग्रेट करके डाल दो। कोई उबालने का कुछ भी ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट। थोड़ा मैंने रख दिया ऊपर से गार्निशिंग के लिए, बाकी पूरा मैं डाल दिया 1 कप। तो ये गया गाजर। इसको अभी थोड़ा हम इसको मिक्स कर लेंगे। Looks really delicious. तो ये मिक्स हो गया। तो अभी यहाँ पे हमारा जो नट्स है हम थोड़ा मैदे के साथ मिक्स करके रखे थे ताकि ये पूरा नीचे ना चले जाए, तो इसको हम ऐड कर देंगे। मैं थोड़ा रख दे रही हूँ लास्ट में गार्निशिंग के लिए।
फिर से इसको मिक्स करो, मिक्स मिक्स मिक्स। इसको ओवर मिक्स भी नहीं करना है, ठीक है, लाइक बैटर को। तो ये रह गया, ये हो गया पूरा रेडी फिलहाल। यू कैन सी इट, इट्स यम्मी। ये रहा हमारा बेकिंग टिन एंड बेकिंग ट्रे, सॉरी। एंड यहाँ पे मैं थोड़ा ऑयल ले चुकी हूँ जिसको मैं पूरा ग्रीस करूँगी अच्छे से। हैंड से करो और किसी भी ब्रश से करो, वटएवर। अभी मेरे को सामने ब्रश नहीं मिल रहा तो मैं हैंड से ही कर दे रही हूँ। इसको अच्छे से पूरा लगा लो। इस नोटिफिकेशन ऑफ माई फोन गॉड। तो ये अभी लगा लिया अच्छे से, ऑयल ग्रीस कर लिया। अभी मैं इसके ऊपर डालूंगी थोड़ा सा फ्लावर एंड इसको भी पूरा ग्रीस कर लेंगे। मैं दिखा दे रही हूँ कैसे करना है। एंड अगर आपको ये स्टेप स्किप करना है तो कर सकते हो, तो फिर आपको पार्चमेंट पेपर और बटर पेपर यूज़ करना पड़ेगा। अभी मेरे पास पार्चमेंट और बटर पेपर नहीं है तो मैं यही तरीका यूज़ कर रही हूँ। तो ऐसे ऐसे धीरे धीरे पूरा अच्छे से इसको कवर कर लो। ताकि ये केक टिन के साथ स्टिक ना रहे, अच्छे से निकल जाए। तो इसके लिए हमको ये स्टेप करना पड़ता है। तो ये हो गया। तो एक्सेस जो फ्लावर्स है इसको हम यहाँ पे इसको निकाल लेंगे, एक्सेस जो फ्लावर है। तो या इट्स रेडी ओवर हियर। ये मेरा वन ऑफ द फेवरेट स्टेप है। हम जो बैटर रेडी किए हैं उसको यहाँ पे शिफ्ट करेंगे। आई रियली लाइक टू डू दिस स्टेप। अच्छे से इसको शिफ्ट कर लो। बैटर अच्छे से शिफ्ट हो गया है। तो अभी हम करेंगे इसको टैप टैप टैप, ताकि कोई बबल्स ना रहे अंदर में। तो यहाँ हो गया। एंड अभी इसको थोड़ा गार्निश करेंगे। जो बचा हुआ नट्स हैं वो डाल देंगे ऊपर से। अभी थोड़ा कैरेट से गार्निश करेंगे जो हम रखे थे बचा के। It's very tempting, yeah. Even I feel like eating this right now. You can see it clearly. It looks so delicious. माइक्रोवेव को ऑलरेडी 10 मिनट्स के लिए प्रीहीट होने में छोड़ दिए थे। सो अभी इसको बंद करेंगे एंड इसको खोलेंगे। हमारा जो बैटर है इसको हम प्लेस करेंगे यहाँ पे। या सो भी स्विच ऑन, फिर इसको दे दो एंड स्टार्ट। सो इसको हम अभी 180 डिग्री सेल्सियस में एटलीस्ट 40 to 45 मिनट्स के लिए बेक करेंगे। टिल द टाइम द केक इज बेकिंग, आप लोग के साथ एक नया चीज शेयर करती हूँ। चलो
this is the Ozone Hair Oil and this is the Ozone Shampoo. So these are two hair product. So अभी विंटर में हम लोग बहुत सारा हेयर प्रॉब्लम फेस करते हैं, लाइक डैंड्रफ, ड्राइनेस, hair loss and everything. So this is the oil. I have used it, as you can see, for 2 times. Recently I have got this, तो 2 बार मैं यूज भी कर चुकी हूँ and trust me, it's work really well. मैं यूज करके फिर बता रही हूँ. तो ये सब दोनों प्रोडक्ट ही पूरा नेचुरल चीजों से बना हुआ है. एंड ये जो ऑयल है, मैं पहले ऑयल के बारे में बता दूं तो ये ऑयल आपका बालों से ड्राइनेस, डैमेज दूर करता है, बालों को नरिश करता है, फिर हेडेक, स्ट्रेस भी रिड्यूस करता है, हेयर लॉस, डैंड्रफ ये भी रिड्यूस करता है, फिर आपका मेंटल कामनेस एंड पीसफुल स्लीप भी ले आता है, फिर प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग भी रिड्यूस करता है. दिस हेयर ऑयल इज रियली ग्रेट. आई हैव यूज्ड इट and that's why I'm recommending you guys if you want. And these are the Ayurvedic product and made of totally natural things. You will get to see all the ingredients I will mention. Okay, so yeah, you should definitely try it out if you're facing a lot of hair problem. And then it comes the shampoo. So it is a very mild shampoo and ये भी totally natural ingredients से बना है. And yeah, it is a really great shampoo. Like आप शैम्पू करने से पहले 1 घंटा पहले भी आप लगा के रख सकते हो. तो मैं जब ट्राई की थी तो मैं ओवरनाइट छोड़ी थी and I swear to God, like it works really well. Like मैं भी like my hair is very sensitive and मैं मेरे hair पे कुछ like experiment करने से पहले 1000 बार सोचती हूँ क्या होगा नहीं होगा. तो I have tried these 2 products and these are really great. I will share the link in the description box. So if you want to purchase this, you can purchase this from the link and you should definitely want to try it. So yeah. Been 40 to 45 minutes and here it is. I had just taken it out from the microwave. It's super hot, so and trust me, it smells delicious. It smells so amazing. I feel like eating just right now. And yeah, so here is our carrot cake. So अभी इसको ठंड होने के लिए रख देंगे, फिर मैं आप लोग को स्लाइस करके दिखाऊंगी कि कितना सॉफ्ट, मॉइस्ट एंड कितना डिलिशियस हुआ है. सो या, स्टे ट्यून्ड. गाइस, हियर इज आवर गॉर्जियस कैरेट केक. अब देख सकते हो कलर कितना अच्छा है, ऊपर का सब कुछ अच्छा लग रहा है. सो अभी ये ठंड हो चुका है एंड मैं इसको अनमोल कर चुकी हूँ एंड अभी मैं इसको स्लाइस करके दिखाऊंगी. इसके लिए मैं ये ब्रेड नाइफ ली हूँ, तो इससे मैं स्लाइस करूंगी. तो हियर वी गो. Here goes our first slice. Let's do another slice. Sure it is. You can see how soft, how spongy it is. It's delicious, man. You guys should try it. So yeah, घर पे बनाओ and enjoy.